आज आपको बता रहा हूँ बलगम वाली खांसी या वेट कफ का आयुर्वेदिक क्योर। 1/4 चम्मच पिपली, 1 चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, 1/4 चम्मच ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च और आधा चम्मच हरितकी जिसे हम हरड़ भी कहते हैं। 2 चम्मच हनी को अच्छे से 100 ml पानी में बॉईल कर लें। दिन में 2 बार पिएं और इससे आपका सारा म्यूकस क्लियर हो जाएगा। पर आप इसमें ध्यान रखें, हनी को आपने पानी बॉईल करने के बाद जब गुनगुना रहेगा तब डालना है। ये रेमेडी आपके रेस्पिरेटरी हेल्थ को भी इन्हांस करेगी। सो ट्राई करें एंड कमेंट्स में अपने फीडबैक जरूर दें। नमस्ते।